नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल के एक नए वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त गिरीश। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं बोनट को हमने खोल रखा है, इंजन आपको दिख रहा होगा गाड़ी का। तो आज का जो वीडियो है वो इंजन के बारे में ही होने वाला है, क्योंकि हमारे कुछ सब्सक्राइबर मित्र हैं वो पूछ रहे हैं कि क्या सर हम इंजन को वॉश कर सकते हैं, और अगर वॉश कर सकते हैं तो हमें क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, इंजन को हम वॉश कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको कुछ बातों का पता नहीं है तो आप इस चीज़ से बचें, क्योंकि इंजन में बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होते हैं, सेंसर होते हैं, वायरिंग होती है, जिसमें पानी जाने से वो ख़राब हो सकते हैं। जैसा कि मैं शुरू से ही कहते आ रहा हूँ कि इसमें काफ़ी सारे सेंसर दिए होते हैं और भी चीज़ें होती हैं। तो अगर आप एक्सपर्ट नहीं हैं तो इससे बचें। पहली चीज़ बताऊं दोस्तों आपको, सबसे बड़ी जो सावधानी है वो ये है, अगर आपकी गाड़ी का इंजन गर्म है तब आप इसको बिल्कुल वॉश ना कराएं। गर्म से मतलब ये नहीं है कि आपकी गाड़ी 10-5 किलोमीटर चल के आई है और इंजन गर्म है। आपकी गाड़ी अगर 200, 300, 400 किलोमीटर चल के आई है, यानी लंबा रन करके आई है, और उसके तुरंत बाद आप अगर इंजन पे पानी डालेंगे तो काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है, इंजन सीज हो सकता है। तो इस चीज़ का आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आपकी गाड़ी लॉन्ग ट्रिप करके आई है, उसके तुरंत बाद आपको इंजन पर पानी नहीं डालना है। ये जो इंजन है इस पर पानी नहीं डालना है। अगर आप पानी डालेंगे तो जो पिस्टन है वो सीज हो सकते हैं, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये चीज़ आपको हर कोई नहीं बताएगा कि ऐसा भी हो सकता है। अगर आपकी गाड़ी 10, 20, 25 किलोमीटर चलकर आई है तो आप धुलवा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें गाड़ी का इंजन थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद वॉश कराएं। तो पहली सावधानी तो ये हो गई। उसके बाद दोस्तों, वॉश करते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है, कभी भी पानी जो है हाई प्रेशर से जो है एक ही जगह पर नहीं मारना है। आपको जो है हाई प्रेशर अगर पानी से आप इसको धोएंगे तो आपको जो है फुहार के रूप में धोना है, ना कि डायरेक्टली आपको किसी पार्ट पर पानी डालना है, ठीक है। क्योंकि इसमें बहुत सारे जो है सेंसर हैं, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट लगे हुए हैं, वायरिंग वगैरह है, तो पानी जाने से वो ख़राब हो सकते हैं। आपको फुहार के रूप में इस तरह से जल्दी जल्दी धो देना है। हो सके तो गीले कपड़े से आप इसको साफ़ कर लीजिए, वो सबसे बेस्ट तरीका है। और भी चीज़ों की बात करें तो कुछ चीज़ें हैं जिन पर जो है पानी का यूज़ बिल्कुल कम करना है। जैसे कि ये जो आप देख रहे हैं एयर फिल्टर असेंबली, इस पर आप कम से कम पानी डालिए। हालांकि ये एयर टाइट होता है, फिर भी पानी जाने के इसमें चांसेस होते हैं। और स्पेशली जो इसका इंटेक एरिया होता है, ये जो आप देख रहे हैं, इसमें तो बिल्कुल भी पानी नहीं डालें। पानी डालेंगे तो क्या होगा, फ़िल्टर ख़राब हो जाएगा, गीला हो जाएगा, जिससे प्रॉब्लम आ सकती है। आपको फ़िल्टर तो चेंज करना ही पड़ेगा। अगर पानी थ्रोटल बॉडी में चले गया तो ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद जो आपकी गाड़ी का जो डायनामो होता है, ये जो आप देख रहे हैं, इस पर भी पानी आपको ज़्यादा देर तक प्रेशर से नहीं डालना है, डायरेक्टली पानी नहीं डालना है, क्योंकि ये जो है पूरी गाड़ी को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करता है। जब इंजन घूमता है तो उसके माध्यम से आप देख पा रहे होंगे, इसकी एक पुली है जो बेल्ट से जुड़ी हुई है। तो ये जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करता है, सारे जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट हैं उसको, और बैटरी को चार्ज करने का काम भी करता है। तो इस पर भी आपको डायरेक्टली पानी नहीं डालना है। उसके बाद तीसरी जो सबसे मेन चीज़ है हमारी गाड़ी का ECU। अगर आपकी गाड़ी का ECU बोनट कंपार्टमेंट में दिया गया है तो इस पर पानी बिल्कुल नहीं डालना है आपको, ठीक है। थोड़ा बहुत पानी डाल सकते हैं, लेकिन आप ऐसे ना डालें कि हाई प्रेशर से जो है पानी कंटिन्यू डालते रहें। ECU ख़राब हो गया तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, बहुत बड़ी प्रॉब्लम में आप फंस जाएंगे, ठीक है। तो ECU पर भी पानी आपको नहीं डालना है। तीसरा हो गया फ्यूज बॉक्स। तो फ्यूज बॉक्स में ऑलरेडी कैप लगा होता है, तो इस पर पानी डालने से ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अगर कैप लूज है या कैप नहीं लगा है, निकल गया है, सही से नहीं लगने के कारण अगर आप इसके ऊपर पानी डाल देंगे तो फिर जो है प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि इसमें बहुत सारे फ्यूज होते हैं। तो इससे भी आप बचिए। आपकी गाड़ी में जो फ्यूज बॉक्स है, अलग अलग गाड़ियों का अलग अलग जगह पे दिया होता है। एक बोनट में भी दिया होता है, बोनट कंपार्टमेंट में दिया होता है, और एक फ्यूज बॉक्स जो है वो अंदर भी दिया होता है केबिन में, ठीक है। तो इससे भी आप बचिए। तो बाकी की जो चीज़ें हैं, जैसे कि वायरिंग वगैरह हो गई, सेंसर वगैरह होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे साइलेंसर पर यहाँ पर एक ऑक्सीजन सेंसर लगा हुआ है, तो इन पर ही पानी डालने से थोड़ा सा बचिए। हालांकि ये वाटरप्रूफ होते हैं, लेकिन कुछ सेंसर जो होते हैं पानी डालने पे ख़राब हो सकते हैं। साथ में वायरिंग वगैरह होती है, जैसे कि आप यहाँ पर जो वायरिंग देख रहे हैं, ये जो वायरिंग देख रहे हैं, कपलर वगैरह देख रहे हैं, इन पर भी पानी ना डालें। जैसे कि यहाँ पर एक कपलर है, ये आप देख पा रहे होंगे, तो इन पर भी पानी न डालें, क्योंकि पानी डालने से क्या हो सकता है, शॉर्ट सर्किट हो सकता है। और कपलर में कार्बन आने की वजह से, जैसे कि ये आप देख रहे हैं मोटर है वाइपर की, इसमें अगर पानी चले गया कपलर में और कार्बन वगैरह जम गया तो ये काम नहीं करेगी, या फिर शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। तो पानी से आप धो सकते हैं, लेकिन उसके लिए काफ़ी एक्सपर्ट होना होगा। इससे अच्छा है आप गीले कपड़े से इसको साफ़ कीजिए, वो सबसे ज़्यादा बेहतर तरीका होता है। और जो भी जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है उसको आप ख़राब होने से बचा सकते हैं। तो ये छोटी सी जानकारी
जानकारी थी दोस्तों इंजन कंपार्टमेंट को आपको किस तरह से धोना है, क्या क्या सावधानी रखनी है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।